आज मैं ओशन और स्वयं आपको आईपैड मिनी 2 की, जो कि वाईफाई और सिम दोनों है, तो उसकी 32 GB है और इसके आज हम अनबॉक्सिंग दिखाएंगे आपको। सो हम विजनरीज चैनल के हैं और आप प्लीज़ वॉच और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को। सो हम लेट स्टार्ट करते हैं, चालू करते हैं अनबॉक्सिंग। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये डिटेल्स लिखी गई हैं। iPad mini 2 वाईफाई 32 GB एंड स्पेस ग्रे। अब हम इसे अनबॉक्स करते हैं। देख सकते हैं ये बॉक्स कहीं से भी मतलब स्पेस नहीं है इसमें, मतलब बिल्कुल पैक्ड है, मतलब इससे प्रोटेक्शन बहुत अच्छी आती है। सो हम अभी आईपैड को निकाल लेते हैं। ये देखिए आईपैड। अभी हम इसे साइड में रखते हैं। ये इसकी यूज़र मैनुअल है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये विदाउट सिम है। ये इसकी चार्जिंग केबल है, देख सकते हैं आप। ये इसका ओरिजिनल चार्जर है। सो अभी हम आईपैड को अब स्टार्ट करते हैं, इनको साइड में रखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा आईपैड है और इसके लिए हमने एक कवर भी ख़रीदा है। ये प्रोटेक्टिव केस रहता है, ऐसे कवर्स ही खरीदिए। ये हमारी तरफ से विजनरीज एक्सपर्ट एडवाइस है। सो वी कैन स्टार्ट नाउ। देख सकते हैं आप देख सकते हैं, जैसे कि आईपैड रिक्वायर्स योर पासवर्ड आफ्टर रीस्टार्टिंग। देख सकते हैं जो